आज की सेवा अभिमन्यु जिंदल जी की तरफ से गौ माता को छबील की सेवा लगाई जा रही है। जय जय श्री राधे। गौ माता इन पर कृपा बचाए रखे, सुख शांति बख्शे। राधे राधे राधे। गुरु में संसार समाया, उनका है आशीष पाया। प्रभु ने खुद से भी ऊंचा गुरु का है स्थान बताया। ये गुरुवर तो ज्ञान के सागर है, इनसे